हेलो गाइस, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल सेल्फ एडिटर में। और आज हम करेंगे दूसरे बॉक्स की अनबॉक्सिंग। तो लेकिन आज कल की वीडियो जैसे अनबॉक्सिंग नहीं होगी, आज होगी सिनेमैटिक तरीके से। चलिए देखते हैं कैसे। लेकिन उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Ha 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 ha.